क्या था जी, अ बॉडी ऑफ मास 2 kg, अ बॉडी ऑफ मास 2 kg इज ड्रॉप फ्रॉम अ हाइट, इट टेक्स 5 seconds टू रीच द ग्राउंड, टेकिंग जी इक्वल टू 10 m/s² एंड इग्नोरिंग एयर रेजिस्टेंस, नॉट टू मतलब फॉरगेट दैट वी आर इग्नोरिंग एयर रेजिस्टेंस इन एनी ऑफ आवर डिस्कशन राइट नाउ. The question today is kinetic energy. Sketch its kinetic energy versus velocity graph. Sketch its kinetic energy versus velocity graph. This is the question. The question is that sketch its kinetic energy versus velocity graph. This is our first project of today. But it is the same question. It is the same question that a kinetic energy of mass 2 kg, a kinetic energy of mass 2 kg is dropped from a height. It takes 5 seconds to reach the ground, taking g equal to 10 m/s². Sketch its kinetic energy versus velocity graph. And now you know that kinetic energy is given by 1/2 mv². You replace this mass by 2 kg. This 2 will get cancelled with this 2. And you are left with kinetic energy is equal to v². Now you know from your previous knowledge of this question that you have acquired during the last 2 days that the velocity increases linearly from 0, 10, 20, 30, 40, 50. Now if this is the kinetic energy, if this is the velocity, just square it, you will get kinetic energy. If you square the velocity, you will get the kinetic energy. Now plot these points. Plot these points and see the result that you get. Plot these points and see the result that you get. When velocity is 0, kinetic energy is 0. When velocity is 10, I'm sorry, I should have written something like this over here, that it's velocity over here. It's not time over here. So when the velocity is 100, when the velocity is 10, kinetic energy is 100. When the velocity is 20, kinetic energy is 400. G, K in joules. K in joules. And when the velocity is 330, velocity is 30, kinetic energy is 900. And when the velocity is 40, kinetic energy is 1600. When the velocity is 50, kinetic energy is 2500. जी तो ये है जी kinetic energy versus velocity graph. जी बिल्कुल यार, अगर if you remember, you know, this is the question that we've been dealing with from the last 2 days. A body of mass 2 kg is dropped from a height. It takes 5 seconds to reach the ground, taking g equal to 10 m/s². Sketch its kinetic energy velocity graph. Now you know that kinetic energy is equal to 1/2 mv². You replace this m by 2 kg, 2 gets cancelled, and kinetic energy is equal to v². If you remember that k is equal to v², it corresponds to this family of graphs, and you know that these are the parabolas of this type. So you should, before drawing, you should know that it will be a curve of this type. You should know that it will be a curve like this, okay? Happy face. Now, when the velocity increases from 0 to 10, 20, 30, 40, 50, you know that the velocity increases like this because you've been dealing with this question from last 2 days, okay? And you know, square this 10, you'll get the kinetic energy of 100 joules. Square the velocity of 20 m/s, you'll get kinetic energy of 400 joules. Square the velocity of 30, you'll get 900 joules. 40 square, 1600 joules. 50 square, 2500 joules. Now, plot velocity on the x-axis and plot a grid for the kinetic energy and y-axis and plot these points. This point is over here. This point is plotted over here. This point is plotted over here, and when you connect all of them, you get a graph like this. बेटा किस किस को नहीं समझ आई अभी? तुम लोग जन्नती बच्चे हो. आगे चलो बेटा. जी जी. बच्चा
जो बच्चा इस तरह का ग्राफ बनाएगा कि यहां लिखे 50, यहां लिखे 2500, यहां लिखे काइनेटिक एनर्जी इन जूल्स, यहां लिखे वेलोसिटी इन मीटर पर सेकंड स्क्वायर, और फिर उसको पता हो कि ये पैराबोला होता है और ऐसे बना दे तो उसको नंबर मिलेंगे फुल, उसके रिजल्ट का पढ़ नहीं सकते आप कुल। ठीक है, आगे चलें जी। और यार जब कोई मर जाता तो उसके कुल पड़े जाते हैं ना, तो मैंने कहा कि उसको नंबर फुल मिलेंगे, उसके रिजल्ट का तुम कुल नहीं पढ़ सकते। समझ आई मेरी बात? यानी उसका रिजल्ट अच्छा आएगा, मरेगा नहीं उसका रिजल्ट के उसके कुल पड़े जाए। शेर बनाने की कोशिश की, उसने कहा कि जो बनाएगा इस तरह उसको नंबर मिलेंगे फुल। अब जब नंबर फुल मिलेंगे तो रिजल्ट अच्छा आएगा, रिजल्ट अच्छा आएगा तो रिजल्ट मरेगा नहीं, रिजल्ट मरेगा नहीं तो उसके कुल नहीं पड़े जा सकते। ये टेक्निकल शेयर। अच्छा भाई, अच्छा बेटा, बेटा मेरी एक बात सुन लें, मैं आपसे जो वादे तोड़ने का सिलसिला है वो जारी है, मैं माफी चाहता हूँ, मगर इस 20th इस फ्राइडे को मेरे सारी ट्यूशनें खत्म हो जाएंगी। जो मैं आज कल रात भी मेरे घर से 2-3-4 घंटे पढ़ के बच्चे गए, तो मैं आपसे किए हुए वादे इस फ्राइडे और से सुबह सारे पूरे करना शुरू करें। मैं इसके लिए माजरत खाऊं, मैंने एक दो ट्यूशनें ऐसी ले ली थी कि उन बच्चों ने कोर्स पढ़ा हुआ ही नहीं था और पेपर सर पे था, तो मैंने उनको 3 माह का कोर्स सिर्फ इन 30 दिनों के अंदर अंदर खत्म कराया, जिसकी वजह से रात को मेरे घर 3-3 घंटे का सेशन लगता था, 4-4 घंटे का, तो मैं फिर थक जाता था और मैं आपका मैं कोई काम नहीं करता। I apologize for this. अब इसके बाद मैंने और कोई ट्यूशन नहीं लेनी, आपका काम करना। वादा ये था कि वेक्टर्स की सारी मैंने वीडियोस दोबारा बनाकर अपलोड करनी, काइनेमेटिक्स के नीट नोट्स बनाकर आपको देने, और ये सारा काम प्रॉपर रिजल्ट लिख के। बेटा वो खैर अपलोड हो गए होंगे, क्योंकि रात में अपनी कह के सोया था किसी को क्लिक करना। वो ठीक है, उसका भी लेक्चर दोबारा आप मिल जाएगा। अच्छा भाई मेरी बात सुने यार, ये देखें, स्केच इट्स काइनेटिक एनर्जी वर्सेस टाइम ग्राफ। वेलोसिटी ये हो गई v इज इक्वल टू 10t, काइनेटिक एनर्जी हाफ एम वी स्क्वायर। बेटा मुझे बताएं यहां तक ठीक है? ऊपर से वेलोसिटी और काइनेटिक एनर्जी, अब था काइनेटिक एनर्जी और टाइम का। बेटा अब इसमें देखें, इनिशियल स्पीड 0, एक्सेलरेशन 10, तो v किसके बराबर होगी? 10t के। बेटा v फिर किसके बराबर होगी? 10t के। ठीक है बेटा, कोई मसला तो नहीं है? और फिर काइनेटिक एनर्जी हाफ एम वी स्क्वायर, मास की जगह यू रिप्लेस मास बाय 2 kg, वेलोसिटी बाय 10t, एंड यू नो दिस 2 गेट्स कैंसिल्ड विद दिस 2, एंड व्हेन दिस 10 इज स्क्वायर्ड यू गेट 100t स्क्वायर। नो यू कैन रिकॉग्नाइज दैट दिस इज अगेन अ पैराबोला बिलोंगिंग टू दिस फैमिली, एंड इवन बिफोर ड्राइंग द ग्राफ यू नो दैट इट विल बी ऑफ दिस टाइप। ओके, so all you need to do is just put the value of time over here. When t is 0 in this equation, kinetic energy is 0. When t is 1, put t is equal to 1 in this, you get kinetic energy is equal to 100. Put t is equal to 2, 2 square 4, 4 multiplied by 100, 400. Put t is equal to 3 in it, 3 square 9, 9 into 100, 900. And similarly 1600 and 2500. Now you can easily plot this, these points over here. मैं बेटा भी बना दूँ। If you connect all these points, you will get a graph like this. इसका ग्राफ तो बना दिया ना यहाँ पर, इसका ग्राफ ये बनाया। यार मेरी बात सुने यहां तक ठीक है? अच्छा बेटा मेरी बात सुने, बास दफा पता है बास बड़े लायक बच्चे आके टीचरों के सामने फड़े मारते हैं ना, वो कहते हैं सर हम बड़े लायक हैं, आप काइनेमैटिक्स से कुछ भी पूछें, हमारे काइनेमैटिक्स के ग्राफ बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। तो बेटा आपको पता है टीचरों ने भी कुछ क्वेश्चन संभाल के रखे हुए होते हैं हर टॉपिक के, कि अगर वो
कोई बच्चा बड़े ओवर कॉन्फिडेंस का मुजाहरा करे तो उसको वो बबल सेंटर करना उनको आता है। तो बेटा ये जो आखिरी ग्राफ है ना, काइनेटिक एनर्जी डिस्प्लेसमेंट ग्राफ, कोई टीचर इसके सामने बच्चा आके कहे ना, मैं सर काइनेमेटिक्स में बड़ा अच्छे हूँ, मेरे बड़े अच्छे ग्राफ हैं, जहां से मर्जी आप पूछ लें आप, तो ना उसको ये वाला ग्राफ बनाने को दे देते हैं टीचर। वो उनको पता होता है कि वो पहले दो तो थे ना कर्व, वो कहते हैं काइनेटिक एनर्जी और वेलोसिटी भी कर्व है, तो वो काइनेटिक एनर्जी और टाइम भी कर्व है, तो वो उसी रो में कहता है अच्छा काइनेटिक एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट भी कर्व ही होगा, और यहाँ पकड़ा जाता है वो, और वो मतलब उसको वो अब पूछे कैसे। यार सब लोग गौर से सुनो मेरे प्यारे बेटे, पीछे जो सेकंड क्लास चल रही है थोड़ी देर के लिए बंद कर दो बेटा, फिर उसके बाद जब मैं अपनी फजूल क्लास खत्म कर लूं तो अपनी अहम क्लास शुरू कर लूं। इधर देखो बेटा, ये इनिशियल स्पीड जीरो कर दें, यार इधर देखो भाई इनिशियल स्पीड जीरो कर दें तो इक्वेशन ये नहीं हो जाती बेटा, इनिशियल स्पीड जीरो कर दें तो मुझे बताएं कि ये नहीं हो जाती यार स्पीड। और यार एक ही जगह 10 डाल दो तो वी स्क्वायर 20s के बराबर है, वी स्क्वायर किसके बराबर है, और फिर काइनेटिक एनर्जी किसके बराबर है, मास की जगह 2kg डाल दो, 2 से कट गया, काइनेटिक एनर्जी वी स्क्वायर होगी, और वी की जगह 20 डाल दो, 20s डाल दो वी स्क्वायर की जगह। यार यहां से वी स्क्वायर की ये वाली वैल्यू देखो, यहां से वी स्क्वायर की वैल्यू यहां पुट कर दो, इसकी जगह वी स्क्वायर की जगह क्या डाल दो, 20s। अब मुझे बताओ कि ये ग्राफ पैराबोला तो नहीं है, इसको काइनेटिक एनर्जी को वाई समझो, डिस्प्लेसमेंट को एम समझो, तो ये 20 तुम्हारी ग्रेडियंट है, क्या ये स्ट्रेट लाइन पासिंग थ्रू ओरिजिन नहीं है? तो बेटा काइनेटिक एनर्जी वर्सेस डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ एक स्ट्रेट लाइन होता है, और ये फॉर अ बॉडी मूविंग विद कॉन्स्टेंट एक्सेलरेशन। तो होता ये है, मैं इसमें धोखा खाने की वजह यह है कि काइनेटिक एनर्जी का वेलोसिटी के साथ ग्राफ कर्व है, टाइम के साथ ग्राफ कर्व है, उसी रो में बच्चा काइनेटिक एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट के ग्राफ को भी ऐसे कर देता है। तो ये टीचरों ने संभाल के रखा हुआ होता है काइनेटिक एनर्जी वर्सेस डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ, जो बच्चा भी उनके सामने आके फाड़ मारे ना कि सर मैं काइनेमेटिक्स के ग्राफों में बहुत अच्छा हूँ, आप जहां से मर्जी मुझे टेस्ट ले लो, उसको उनको उन्होंने सीधा करने के लिए 2-3 चीजें रखी होती है अपने पास। हाँ जी बेटा, हाँ बेटा मुझे पास में तो बहुत छोटी सी बड़ी, इतनी बड़ा फलसफा ही नहीं है बेटा कि तुम कहो कि यार मुझे नहीं हो, मुझे बताओ कि याद हो ना मैंने जब कुछ संस्कृत लिखी, या हिंदुओं की कोई मुश्किल श्लोक लिखे हैं कोई, मैं दोबारा समझा। देखो तुम्हें ये इक्वेशन तो तुमने पढ़ी हुई है ना बेटा, अब इनिशियल वेलोसिटी अगर जीरो है तो वेलोसिटी ये वाली चीज जीरो हो जाएगी, वी स्क्वायर माइनस जीरो वी स्क्वायर रह जाएगा, वी स्क्वायर इज इक्वल टू 2s, एक्सेलरेशन की जगह 10 डाल दो तो 2 × 10 कितना होता है 20s हो जाता है। तो वेलोसिटी स्क्वायर इज इक्वल टू 20s, वेलोसिटी एट एनी टाइम इज इक्वल टू 20 टाइम्स द डिस्प्लेसमेंट दैट हैज अकर्ड। अब काइनेटिक एनर्जी हाफ एमवी स्क्वायर है, मास की जगह 2kg डाल दो, 2 कट गया, v स्क्वायर आपको पता है v स्क्वायर तो 20 टाइम्स द डिस्प्लेसमेंट है, तो उस v स्क्वायर की जगह आप 20s डाल दें, यहां से देखिए ना इस v स्क्वायर की जगह क्या पुट कर दी, 20s डाल दें। अब मुझे पता है काइनेटिक एनर्जी को y कहें, डिस्प्लेसमेंट को x कहें, तो ग्रेडियंट 20 है, तो क्या ये स्ट्रेट लाइन थ्रू ओरिजिन नहीं है, क्योंकि y इज इक्वल टू mx तो स्ट्रेट लाइन थ्रू ओरिजिन होती है, तो काइनेटिक एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ हमेशा स्ट्रेट लाइन होता है, ठीक है कि नहीं। और मैंने आपको बताया कि काइनेटिक एनर्जी के बाकी दो ग्राफ कर्व हैं, काइनेटिक एनर्जी का टाइम के साथ ग्राफ कर्व है, काइनेटिक एनर्जी का वेलोसिटी के साथ ग्राफ कर्व है। तो उमूमन यही होता है कि बच्चे उसी रो में उनको पता होता है कि हाँ जी उनको थोड़ा याद होता है थोड़ा नहीं याद होता, वो कहते हैं जी काइनेटिक एनर्जी का कोई इस तरह का ग्राफ है, ऐसे करके कोई ग्राफ था टेढ़ा मतलब कर्व सा ग्राफ था, उनको बस वही याद होता है। नतीजा तन क्या होता है, वो काइनेटिक एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट में भी आकर फंस जाते हैं। और अमूमन कोई भी आप किसी भी टीचर के सामने जाके कहें सर मैं काइनेमेटिक्स ग्राफों में बहुत अच्छा हूँ, मुझे तो बड़े जबरदस्त ग्राफ आते हैं, फौरन आपको कहेगा अच्छा चलो तो बेटा जरा मुझे काइनेटिक एनर्जी वर्सेस डिस्प्लेसमेंट ग्राफ तो बना के दिखाओ। नहीं वो तो तब है कि आप कोई भी, मैंने आई हैव मेड अ पॉइंट आउट ऑफ इट कि आप ये याद रखें। अब इसलिए मैंने समझे कि जिस तरह कील किसी के दीवार में ठोकते हैं उस तरह से इसका पॉइंट बनाकर आपके जहनों में ठोंस दिया है कि ये बात याद रखनी है आप, ठीक है ना। और जितना मैं आपको बताऊं जितना कोई लेक्चर याद रखेगा वो उतना सुखी रहेगा, उतने कम हार्डवर्क के साथ वो ए ले लेगा। वैसे अगर फर्ज करें कोई बच्चा है वो टीचरों के उसने लेक्चर बिल्कुल नहीं सुने हुए, किसी टीचर का कोई लेक्चर नहीं सुना हुआ और वो 200 आवर्स पढ़ के साल में ए ग्रेड लेता है, तो जिसने हमारे लेक्चर याद किए होंगे टीचरों के लेक्चर याद किए होंगे वो 100 आवर्स पढ़कर ए ले लेगा, यानी मीन्स उससे ऑलमोस्ट
हाफ ऑफ द टाइम स्पेंड करेगा। तो यही बात है ना, वैसे तो आप हम टीचरों के बगैर भी ये ले सकते हैं, मार्किंग स्कीमें हैं, सब कुछ है, हमारा क्या बात है, हमारा बात है कि आपके तो आपकी तवज्जो दिलाई जाए कि बाबा ये चीजें याद रखो। तो अगर आप हमारी बातों को, टीचरों की बातों को मानेंगे, उनको दिल से लगा लेंगे, तो जो काम आप 200 घंटों की मेहनत से हासिल करेंगे वो 100 घंटों की मेहनत से हासिल हो जाएगा, आपका सफर छोटा हो जाएगा। ठीक है कि नहीं? आखिरी ग्राफ इस सीरीज का बेटा, लास्ट बट नॉट लीस्ट, वो है जी वेलोसिटी वर्सेस डिस्प्लेसमेंट। ये सब ये अक्टूबर 2002 के पेपर 2 में आया हुआ है ये ग्राफ, और उससे पुरानों में भी आया हुआ है, नए में भी आया हुआ है। नए में मुझे कोई रेफरेंस याद नहीं, सन नहीं याद, लेकिन ये आया है। गो इसकी रेयर अकरेंस है, मगर इसको ठीक सिर्फ डिस्टिंक्शन वाले बच्चे करते हैं बेटा। ये ग्राफ, इस ग्राफ की बड़ी रेयर अकरेंस है, यानी कम कम आता है, मगर इसको सिर्फ डिस्टिंक्शन होल्डर्स ठीक करते हैं। इसको सिर्फ डिस्टिंक्शन होल्डर्स को ये याद होता है कि ये ग्राफ इस तरह था जो सर ने पढ़ाया था। बेटा आपको इसके लिए याद होना चाहिए कि y इज इक्वल टू k अंडर रूट x की जो फैमिली है उसका ग्राफ ऐसे होता है। यानी ओरिजिनली तो ये ग्राफ दोनों तरफ जा रहा है डॉटेड लाइन में, लेकिन हमें तो सिर्फ इसका ये वाला पोर्शन दरकार है। अब आप देखें, अभी आपने पढ़ा है कि v स्क्वायर 20s के बराबर है, पढ़ा है ना कि नहीं यार? ये यहां जो प्रूफ किया था आपने, यार v स्क्वायर 20s के बराबर नहीं है। अब आप खुद ये चीज देखें कि v को ले लें आप अंडर रूट 20s, v अंडर रूट 20 किसके बराबर होगा जी? अंडर रूट 20 की निकाले कोई वैल्यू, सर 4.472। अब क्या ये देखेंगे इस फैमिली से नहीं है, y इज इक्वल टू k अंडर रूट x की फैमिली है। इसका ग्राफ आपको पहले से पता होना चाहिए कि डिस्प्लेसमेंट इन मीटर 125 पर जाएगा और यहां वेलोसिटी 50 पर जाएगी। मतलब आप जाहिर है, कि एस अगर एक्स एक्सिस पर प्लॉट हो रहा है तो उसको एज ए क्वांटिटी ऑफ एस लिया जाएगा ना बेटा। एस डिस्प्लेसमेंट को आप, वैसे डिस्प्लेसमेंट को आप अक्सर जगहों पर एक्स के तौर पे भी जाहिर करेंगे, डिस्प्लेसमेंट को एक्स डी वाई इस तरह भी जाहिर करते होते हैं आजकल बेटा। यहां तक ठीक है? इसके साथ ही बेटा वो बॉडी ड्रॉप फ्रॉम अ हाइट, स्मॉल हाइट एंड एयर रेजिस्टेंस इग्नोर्ड का टॉपिक जो है वो खत्म हो रहा है। कौन से, ये वाले? बेटा एक बात याद रखो कि y इज इक्वल टू k अंडर रूट x टाइप का ग्राफ हमेशा इस तरह का होता है। अगर नहीं डॉटेड लाइन में, वैसे बता रहा हूं कि अगर उसको पूरा बनाए तो इस तरह, लेकिन अमूमन हमें तो सिर्फ उसका ये वाला पोर्शन चाहिए होता है ना। अगर कहते हो तो ये बना के दे दूं कुछ पॉजिटिव वैल्यूज डाल के, नहीं आएगा ठीक। अब फिर ये चीज देखो कि सिर्फ देखो ये वाहिद ग्राफ है बेटा, इसकी बड़ी रेयर अकरेंस है, मजबूरन इसे डिस्कस करना पड़ गया कि वेलोसिटी का टाइम के साथ तो ग्राफ बहुत पूछते हैं वो, लेकिन वेलोसिटी का डिस्प्लेसमेंट के साथ नहीं पूछते बेटा। वेलोसिटी का टाइम, अब देखें यही वो चीजें हैं जो कभी एक दफा आई है, मैं तब भी लेक्चर में जिक्र करता हूं तो फिर लेक्चर बोरिंग हो जाता है, बहुत ज्यादा बड़ा स्टफी लेक्चर हो जाता है, उसमें बच्चे कहते हैं आप इतनी ज्यादा बातें कर देते हैं क्लास के अंदर, ठीक है कि नहीं? आगे चलें जी। वो जब वापस मोड़े तो फिलहाल तो आपने सिंपल ड्रॉप किया उसको। यार ये समझ आ गया कि नहीं यार? यहां यार अभी जिसने पूछा था ग्राफ समझा दें, उसको समझ आ गया कि नहीं यार? अब ये वही पुराना क्वेश्चन चल रहा है ना यार, ये वही क्वेश्चन है जो कल से शुरू हुआ है यार। उसमें ये देखो ये वैल्यूज नहीं थी, वेलोसिटी 50 पर आई थी यार, और उसमें जो डिस्प्लेसमेंट है 125 की थी, ये याद है? ये देखो हाँ, इसमें हमारी वैल्यूज नहीं, हमने यहाँ से डिस्प्लेसमेंट की ड्राइव की, उसको आगे ड्राइव किया, आगे ड्राइव किया। पेपर में अगर हम साफ ही वाला मांग दे तो
शुरू से टाइप करेंगे आपकी होगी। बेटा बात सिर्फ ये है कि आपको पेपर में कुछ चीजें जुबानी याद करनी है, वो आपसे मतलब आपको रफ सा आइडिया होना चाहिए कि इस शक्ल का बनता था वो, तो वो फिर आप उसको यूज करके इस्तेमाल तो मैं याद करूंगा वो तो पेपर का अपना डाटा होगा जी। बिल्कुल बेटा देखो ये तो मैंने खुद इसमें मास 2 kg ले लिया है, टाइम 5 seconds ले लिया है, पेपर में तो ये दिया हुआ होगा ना, पेपर में तो यार ये मुख्तलिफ वैल्यूज दी होंगी। आपको सिर्फ पता होना चाहिए कि यार मेरा काइनेटिक एनर्जी का वेलोसिटी के साथ ग्राफ ऐसे बना था, टाइम के साथ ऐसे बना था, काइनेटिक एनर्जी और डिस्प्लेसमेंट ग्राफ स्ट्रेट लाइन होता है, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट का ग्राफ जो है वो इस तरह कर्व होता है, शक्लें याद होनी चाहिए, थोड़ा पहले से आइडिया होना चाहिए। देखे ना याद कर ले, आपको शेप्स का आइडिया होना चाहिए, आपको शेप्स का आइडिया होना चाहिए, पता होना चाहिए कि यार जो वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ था वो सीधा गया था, डिस्प्लेसमेंट और टाइम का ग्राफ ऐसे कर्व गया था, वेलोसिटी और डिस्प्लेसमेंट ग्राफ यू गया था। यानी छोटी छोटी बातें दिमाग में हो तो फिर बंदा फौरन जवाब दे दो, ठीक है कि नहीं। बंदे को शुरू से आइडिया ही ना हो, उसको पता ही ना हो कि शक्ल की तरफ वो ऐसी ऐसी बोंगियां मारता है। मैं आपको एक बात कहूं, सबसे बड़ी बोंगी पूछो बच्चे क्या मारते हैं, मैं आपके सामने पेशे खिदमत है द ग्रेटेस्ट बोंगी। जब हम बच्चों को कहते हैं ना, मसलन फर्ज करें ये गोल्ड न्यूक्लियस, ये पेपर का क्वेश्चन है को मेरी फूफो ने नहीं बनाया, ये गोल्ड न्यूक्लियस है, ये अल्फा पार्टिकल, सुनो अल्फा पार्टिकल गोल्ड न्यूक्लियस की तरफ जा रहा है, रिपेल होता है, रुकता है और वापस बाउंस बैक होता है, ये पढ़ा हुआ ना आपने ओ लेवल में भाई। ये देखो ये अल्फा पार्टिकल है, यूं जा रहा है यूं वापस आता है। जनाब बच्चों से कहा जाता है कि इसका वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाओ, अब बच्चे पूछो क्या बनाते हैं, ये वेलोसिटी यहां लेते हैं टाइम, वो ये बात भूल जाते हैं कि एक्स एक्सिस पर टाइम है, वो ग्राफ भी ऐसे ही बना देते हैं, क्या टाइम रिवर्स में फ्लो कर रहा है। अब ये बोंगी आजम है कि बच्चा दिखाना चाह रहा है कि वक्त बढ़ते साथ वेलोसिटी कम हो रही है और फिर वक्त ने वापस मुड़ा है, वक्त वो जो उसकी फिजिकल मूवमेंट है ना उसी को ग्राफ में शो कर देते हैं, और ये रियलाइज ही नहीं करते कि एक्स एक्सिस पर जो है वो टाइम प्लॉट हुआ है, और जब इस तरफ टाइम प्लॉट हो ग्राफ को वापस मोड़ने का मतलब ये है कि आप ये कहना चाहते हैं कि वक्त वापस मुड़ गया। फिर टीचर क्या करते हैं, वो हंसते हैं कैसे काटा मारते हैं और कहते हैं नलायक आदमी, दिमाग इसका काम नहीं करता फिजिक्स के पर्सपेक्टिव से। अच्छा चलो मैं इसका बना देता हूँ ग्राफ, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप पहले आप बनाएं ये बात तय रखें। अब देखें इसमें कोई न्यूमेरिकल वैल्यूज नहीं है ना भाई, इस क्वेश्चन में कोई न्यूमेरिकल वैल्यूज है नहीं है, तो आपसे ये नहीं मांगा जाएगा कि यार तूने इधर वेलोसिटी की वैल्यू क्यों नहीं दिखाई, इधर टाइम की वैल्यू क्यों नहीं दिखाई, तुमने सिर्फ शक्ल बनानी है उसकी। मैं तुम्हें ये बना देता हूँ कि ऐसे ऐसे वेलोसिटी कम हुई है और फिर यूं यूं बढ़ी है, गलत। चलाओ अपने जोर और तीर जी। गलत है लेकिन मुझे बता दे कितना गलत है, ऊपर जा रही नीचे जा रही नेगेटिव होगी ना वेलोसिटी, इस वजह से यहाँ पे सही आपका नाम क्या है? अभी तक सात का ग्राफ सबसे क्लोजेस्ट टू दर को और उसके ग्राफ में कोई गलती नहीं है, बजाय कुछ मतलब बहुत कुछ बड़ी गलती जी। इसका मतलब यह है कि कुछ चीज तेज थी, स्लो डाउन हुई, फिर तेज हो गई, नहीं वो उसी डायरेक्शन, अगर आप एक्स एक्सिस क्रॉस भी करा रहे हो कहना चाह रहे हो उसी डायरेक्शन में तेज आपका नाम क्या है? दानिश का सेकंड नंबर पे ठीक है। अच्छा सुनो यार दरवाजा बेटा बंद करो, ये काफी हद तक सुनो। अभी ये देखो बेटा, मेरा ये आज का टॉपिक नहीं था,
ये पूछो किस टॉपिक में आएगा, उस दिन आएगा जिस दिन मैं पर्टिकुलरली रिबाउंडिंग को चेक डिस्कस करूंगा, यानी जाते हुए वापस मुड़ना, जिस दिन वो इस तरह के सारे केस डिस्कस हो रहे होंगे उस दिन ये दोबारा टॉपिक आ जाएगा। लेकिन अभी के लिए सुन लो, ये गोल्ड न्यूक्लियस है, ये अल्फा पार्टिकल इसके करीब आया, यूं आया और यहां से वापस चला गया। इस जगह पर अल्फा पार्टिकल की ये वेलोसिटी, इसे v1 कह दो। जब अल्फा पार्टिकल करीब आ रहा है तो उसको ब्रेकें लग रही हैं क्योंकि स्लो डाउन हो रहा है, तो ये v2 कह दो। बिल्कुल करीब आया तो ये v3, यहां रुक गया इसे v4 कह दो, ये चल पड़ा इसे v5 कह दो, ये तेज हुआ और तेज हुआ v6 कह दो। अब इन्हें प्लॉट कैसे करना है? जो वेक्टर ऐसे है तुम्हारे ग्राफ में तो उसने ऐसे प्लॉट होना, ये v1, ये v2, ये v3, ये v4, ये v4 ये v5, ये v6, ये v7, ये तो ग्राफ की शक्ल कैसी बनी? ये ठीक है भाई? और मैं आपको बताऊं, ये ग्राफ भी मुश्किल ग्राफों में से, आप किसी जो दूसरे सेक्शन में बहुत लायक लायक बच्चे ना, सिर्फ वो ये क्वेश्चन हल कर सकेंगे, यानी जो दूसरे सेक्शंस के सिर्फ फिजिक्स जीनियस है ना, वो ये ग्राफ ठीक बना लेंगे, उनको आइडिया होता है, बाकी जो नॉर्मल आम जनता है ना वो नहीं कर सकेगी। इसमें आपने बताया है, आपने ना थोड़ा ऐसे किया, आपने यूं बनाया है कि यूं करके फिर यूं किया, इसका मतलब आप कहते हैं कि पहले अल्फा पार्टिकल कांस्टेंट स्पीड से आता रहा, उसे कोई ब्रेक नहीं लगी, फिर एकदम यूनिफॉर्म डिसेलरेशन हुई है और फिर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन और फिर कांस्टेंट स्पीड से चलना शुरू किया। आपको शुरू टाइम से इस तरह का बनाना चाहिए, जो प्रॉपर सही खूबसूरत ग्राफ अगर बनाए, ग्राफों की शान कहलाए जो, वो ये है कि वो शुरू से ही नीचे की तरफ उसका रुख होता था यूं। दिस इज द ग्राफ, बनाओ तो फिजिक्स का टीचर कर देगा तुम्हें माफ। ठीक है भाई, कोई मसला तो नहीं है जी? यार मुझे कहो यहां तक ठीक है, ये आज का हमारा एजेंडा नहीं था, ये पूछो कब आएगा, जिस दिन मैं प्योरली रिबाउंडिंग को डिस्कस करूंगा। रिबाउंडिंग के आगे फिर तीन केस है, पता आपको, वापस मुड़ते हुए तीन हालतें होती हैं, वो हम डिस्कस करेंगे, आज हमारा वो एजेंडा नहीं। आगे चले जी, लेट अस मूव अहेड। यार टॉपिक का नाम है मजे का न्यूमेरिकल, यार देखो मैं इस तरह की जो मुख्तलिफ शेर सुनाता हूँ, कभी मजे का न्यूमेरिकल, कभी जालम न्यूमेरिकल, कातल सवाल, इसका मकसद सिर्फ होता है कि आप थोड़े से बोर ना हो, ठीक है ना, लेकिन ये होता है कि इसको आपने एकदम वो फिर ओवर होके क्लास का जो डेकोरम है ना वो नहीं खराब करना, ठीक है? तो अगर आप लोग इसको सिर्फ हल्का एंजॉय करते रहेंगे खामोशी से तो मेरी तरफ से जोक्स आते रहेंगे, लेकिन अगर आप ओवर हो जाएंगे, क्लास का माहौल खराब हो, पढ़ाई की तरफ नहीं होगा, तो फिर मैं चुप हो जाऊंगा, फिर मैं फालतू पढ़ाई के अलावा कोई बात नहीं होगी, इसलिए खामोशी से सुने। बेटा एक लड़का था, उसका दिल कर रहा था कि वो जो कैमरे की जो होती ना क्लिक, वो उसकी ड्यूरेशन मेजर करना चाहता था। वन स्टूडेंट वॉन्टेड टू मेजर ड्यूरेशन ऑफ टाइम फॉर विच शटर ऑफ द कैमरा रिमेन्स ओपन। वैसे हम बताए कैमरे का शटर कितनी देर के लिए ओपन होता है? मिली सेकेंड्स में होता है, बड़े थोड़े टाइम में होता है। पूछो इस लड़के ने क्या एक्सपेरिमेंट किया डिजाइन, इस लड़के ने ये मीटर रूल ले लिया सर,
ये मीटर डॉटेड लाइन का मतलब है काफी नीचे जा रहा है, लेकिन मैं अब उसको दोबारा यहां बोल्ड बनाना शुरू कर। उसने यहां जहां जीरो था ना, यहां उसने एक टेनिस बॉल यूं रख ली। यार इसने टेनिस बॉल को यहां से गिराया जी, ये मीटर रूल। यार उसने टेनिस बॉल को यहां से गिराया, जब उसने तस्वीर डेवलप की तो तस्वीर इस तरह से डेवलप हुई हुई थी। इस तरह से डेवलप हुई, ये पूरा रीजन ब्लर था। ये पूरा रीजन क्या था जी? ब्लर था। उसने बहुत गौर से देखा, उसने ये एनालिसिस किया। सुने ना भाई मेरी बात, गौर से सुने तो आपकी जान छुट जाएगी। ये पेपर का क्वेश्चन है, मैंने अपनी तरफ से नहीं बनाया बेटा। और दो दफा आया हुआ है, 99 में आया और उसके बाद दोबारा 2008-9 या 10 में दोबारा आया 10 साल बाद, और अब फिर 10 साल पूरे हो रहे तो आएगा जी। और ऊपर से बॉल गिरा नीचे 79 सेंटीमीटर पे ये पिक्चर बनना शुरू हुई, और यहां से ऐसे ये ब्लरिंग हुई, यूं बनकर ये पूरी पिक्चर डेवलप हुई हुई थी। इसका मतलब ये है कि शटर ऑफ द कैमरा जब ओपन हुआ तो ये सिचुएशन थी कि टॉप ऑफ द बॉल 79 के सामने था। जब शटर ऑफ कैमरा बंद हुआ तो टॉप ऑफ द बॉल 81 सेंटीमीटर पे बन रहा था। समझ आई है मेरी बात कि नहीं? आपने क्या करना है, आपने ये टाइम निकालना है T1 और ये टाइम निकालना है T2, और इन दोनों को माइनस कर देना है तो आपके पास कौन सा टाइम आ जाएगा? हाँ, तो आप फार्मूला कौन सा लगाएंगे? S इज इक्वल टू UT प्लस हाफ 80 स्क्वेयर, इनिशियल स्पीड 0, S इज इक्वल टू 1/2 और एक्सेलरेशन की जगह GT स्क्वेयर। मुझे बताइए यार यहां तक ठीक है? आप यहां पर पहले पुट करेंगे 0.979 सेंटीमीटर को, जब मीटर में कन्वर्ट करें तो क्या बनता है, और जी की वैल्यू क्या पुट करनी है? नहीं, वो 10 तो कभी वैसे आप पर, लेकिन ज्यादातर आप 9.81 ही पढ़ेंगे। अब आप बड़े हो गए, वो लेवल में वाले नहीं रहे, अब आप क्या हो गए हैं, सीनियर हो गए हैं। इसको इससे कर ले मल्टीप्लाई, यहां से टाइम T1 आ जाएगा। उसके बाद आपने क्या करना है पूछें? फिर आपने वो देखना है कि वो वहां से जब जीरो से गिरा था, आखिरी पिक्चर जहां ब्लर खत्म हो रहा था वो 81 सेंटीमीटर। अब आपने ये टाइम T2 निकालना है, फिर वही इक्वेशन लगाएंगे। बेटा ये 99 के जमाने में, 99 के पेपर में आया था, फिर 2008 या 9 या 10 11 में से किसी एक पेपर में आया था, और फिर अब मुझे शक है कि दोबारा आ सकते हैं। जी निकालेगा ये कोई टाइम, और फिर आखिर में टाइम फॉर विच द शटर ऑफ कैमरा रिमेन्स ओपन। T2 - T1 जी, चलो 12 मुझे याद रख रहे, आगे चलते बेटा, आखिरी 6 मिनट रह गए। मैं अपनी गुफ्तगू का अख्ताम करना चाहता हूँ बेटा। बेटा एक्सपेरिमेंट टू मेजर द वैल्यू ऑफ जी, एक्सपेरिमेंट टू मेजर द वैल्यू ऑफ
जी जी एक्सपेरिमेंट टू मेजर द वैल्यू ऑफ जी जनाब, वो कैसे होगा जनाब जी? आप ऐसा करेंगे, आप अगर फर्ज करें, आपको पता ना जी की वैल्यू क्या है यार, लेकिन किसी बंदे ने से मेजर तो किया होगा ना, पूछे उसने क्या किया। बेटा यूं कर लिया कि ये कोई स्टील बॉल है, ये लाइट गेट, लाइट गेट समझते हैं, लाइट बीम। जी बेटा ये लाइट बीम है जो एक इलेक्ट्रॉनिक टाइमर के साथ कनेक्टेड है, और ये एक और लाइट बीम है, ये दूसरा लाइट गेट है, ये भी इलेक्ट्रॉनिक टाइमर के साथ कनेक्टेड है, और यहां पर टाइम का डिस्प्ले है, ये इलेक्ट्रॉनिक टाइमर कनेक्टेड विद लाइट गेट्स, इलेक्ट्रॉनिक टाइमर कनेक्टेड विद गेट्स, ठीक है। अब बेटा ये जो डिस्टेंस है इसको आप कह लें, आप डी कह लें, एच कह लें, इसको एस से रिप्रेजेंट कर लें, डी से रिप्रेजेंट कर लें, एच से रिप्रेजेंट कर लें, एक्स से रिप्रेजेंट कर लें, आपको मुख्तलिफ पेपरों में इसके लिए मुख्तलिफ नोटेशन लगेंगे, इवन वाई से भी रिप्रेजेंट किया जा सकता है आपको ये डिस्टेंस, कभी वो एस से, कभी डी से, कभी एच से, कभी एक्स से, कभी वाई से, वो आपको बता मेजर करता दिखाएगा। अब उसने इस तरह किया कि इसका टाइम मेजर कर ली, जब बॉल ने यहां से गिरना शुरू किया तो स्टॉप वॉच ऑन, ये इलेक्ट्रॉनिक टाइमर ऑन हो गया, यहां तक पहुंचा तो टाइमर ऑफ हो गया। तो यहां आप ले लें सीरियल नंबर, यहां आप नोट कर लें जो डिस्टेंस फॉलन है, अभी फिलहाल मैं एच से रिप्रेजेंट कर लेता हूं, डिस्टेंस फॉलन आ गया और साथ ही उसका टाइम आ गया सीरियल नंबर, या साथ आके नंबर ऑफ टाइम्स यू हैव कंडक्टेड द एक्सपेरिमेंट। अब आप पूछें क्या करें, आप ये वाला टाइमर थोड़ा नीचे कर दें तो डिस्टेंस फॉलन कितना हो जाएगा, ज्यादा चेंज नहीं हो जाएगा, मतलब इसको इस वाले लाइट गेट को नीचे कर देना थोड़ा सा, इस वाले लाइट गेट को नीचे कर दें तो बेटा डिस्टेंस फॉलन क्या हो जाएगा, इसका मतलब आपके पास H1 भी आ गया, T1 भी आ गया, एक नया H2 ले लिया आपने और एक नया टाइम T2 ले लिया। मैं बताता हूं, अब फिर ये फिर लाइट गेट तीसरी दफा एक्सपेरिमेंट प्लॉट किया आपने, अब के बार एक और हाइट डिस्टेंस फॉलन चेंज कर लिया, उसका टाइम भी चेंज हो गया, अगली दफा इस लाइट गेट को और नीचे ले जाए या इस लाइट गेट को ऊपर कर दें, आपने हाइट की मुख्तलिफ वैल्यूज ले ली और टाइम की भी क्या ले ली बेटा, मुख्तलिफ वैल्यूज ले ली, हाइट की मुख्तलिफ वैल्यूज ले ली, टाइम की मुख्तलिफ वैल्यूज ले ली, जी हाइट की मुख्तलिफ वैल्यूज ले ली, टाइम की मुख्तलिफ वैल्यूज ले ली, आपने क्या किया, और यहां आपने टी स्क्वेयर भी ले लिया, टी वन स्क्वेयर, टी टू स्क्वेयर, टी थ्री स्क्वेयर, टी फोर स्क्वेयर, और फिर आपने इसका ग्राफ प्लॉट करना है। आप ये चीज देखो यार, आपने फॉर्मूला पढ़ा हुआ है, s is equal to ut plus half gt square, अगर ऊपर से गिराया आपने, एक्सेलरेशन की जगह g डाल दी ना, अब इनिशियल स्पीड अगर जीरो है और s को h कह दिया, ये नीचे ये जीरो है तो ये पूरी चीज जीरो हो जाएगी, तो ये रह जाएगा। अब अगर आप ग्राफ बनाएं h का और t square का, तो ग्रेडियंट किसके बराबर आती है, जी नहीं जी की, अभी आपने पता करना है, यहां आपने ले लिया एच, यहां ले लिया टी स्क्वायर इन सेकेंड्स, इनका ग्राफ प्लॉट कर लिया, ये जब ग्राफ बन गया इसकी आपने बना दी स्ट्रेट लाइन, स्ट्रेट लाइन बना दी, उसके बाद आपने इसकी कैलकुलेट की ग्रेडियंट, इसकी क्या कैलकुलेट की ग्रेडियंट, तो जो ग्रेडियंट है वो किसके बराबर है, वन बाय टू जी के, ग्रेडियंट को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो जी की वैल्यू आ जाएगी। ये है तरीका एक्सपेरिमेंटली जी मेजर करने का बेटा, जो एक्सपेरिमेंटली जी मेजर करने का ये एक तरीका है बेटा, एक्सपेरिमेंटली जी मेजर करने का ये क्या है एक, और यही यहां पर ही आज का लेक्चर जो है वो खत्म होता है बेटा। जी पहली बार मेजर कब किया गया?